तू मुझे थोड़ी देर के लिए खुश कर दे, उसके बाद दोस्तों ये लड़की इस लड़के को अपना कपड़ा ऊपर करके दिखाती है तो हेल्प लिखा हुआ देखकर ये लड़का घबरा जाता है। तभी एक डॉक्टर आ जाता है और उस लड़के को डांटने लगता है। कहता है मैंने तुझे किसी और केबिन में जाने के लिए बोला था ना, तू यहाँ पे क्या कर रहा है। तभी ये लड़का माफी मांगता है और सामान को उठाने लगता है। तो डॉक्टर उस लड़की को कहता है मैं जो तुमसे बोला हूँ ना वो तो मैं तुमसे करके ही रहूंगा। तभी ये लड़का सारी बातें सुन लेता है और वहाँ से चला जाता है। तभी लड़की कहती है मुझे यहाँ पे क्यों रखा है, प्लीज मुझे घर जाना है। तो डॉक्टर कहता है मैं तुझे जाने दूंगा, सिर्फ 2 घंटे की बात है, तू मुझे सिर्फ थोड़ी देर के लिए खुश कर दे फिर मैं तुझे जाने दूंगा। फिर डॉक्टर ने लड़की के साथ जो किया उसे देखकर आप लोग भी हैरान हो जाओगे। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप इंडिया में रहते हैं तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में आई लव इंडिया कर दे। फिर वो लड़का एक बड़े डॉक्टर को ले आता है और साथ में पुलिस वालों को भी ले आता है और उसको थाने ले जाता है।